أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسوله الكريم نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم خاتم الأنبياء والمرسلين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. میرے انتہائی عزیز اور محترم قرآن سے محبت کرنے والے احباب, میرے بھائی اور بہنوں, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں آپ سب کو آج کے سبق نمبر 4 آؤ قرآن سمجھیں آسان طریقے سے, اول نماز کے ذریعے اس میں خوش آمدید کہتا ہوں اور مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث مبارکہ کے مستحق, خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ, آپ قرآن سیکھنے والوں میں شامل ہیں. اور انشاءاللہ ایک وقت آئے گا کہ جب ہم قرآن سکھا بھی رہے ہوں گے, اور یہ گارنٹی کسی عام شخص نے نہیں دی, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں, تو یقیناً بہترین شخص بننے کے لیے یہی ہمارے لیے سب سے بہتر خوشخبری ہے اور طریقہ بھی ہے کہ قرآن سیکھیں اور سکھائیں. تو آئیے آج کی اس کلاس کو شروع کرتے ہیں, اور اس سے پہلے ہم قرآن کے بارے میں, قرآن کی زبان میں آج کے سائے مبارکہ کو سمجھتے ہیں, خود کو یہ یقین دلا لیں, ہمیں پہلے سے یقین ہے کہ قرآن سمجھنا آسان, اور قرآن اس بارے میں خود یہی فرما رہا ہے. دیکھیے قرآن خود کہتا ہے وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ, اور بے شک ہم نے, خود اللہ رب العزت فرما رہے ہیں کہ اس قرآن کو آسان بنایا ہے. تو اگر ہم توجہ دیں گے, وقت دیں گے, محبت اور شوق سے کریں گے اور اس کے لیے وقت نکالیں گے تو یقیناً ہم سیکھ جائیں گے. تو لہٰذا آگے بڑھتے ہوئے ہم آج کے سبق کی طرف بڑھیں گے. آج ہم سورہ فاتحہ کی آخری دو آیات اور گرامر میں, ہماری بہنیں پریشان تھیں کہ ابھی تک سارا ذکر سیدھے ہاتھ سے مذکر کا کرتے جا رہے ہیں, ہمارا کوئی ذکر ہی نہیں ہے. تو آج سے انشاءاللہ ان کا ذکر بھی شروع ہوگا, مؤنث کے صیغے کریں گے, مؤنث کے صیغے, مؤنث کے الفاظ, مؤنث کی جمع, یہ سب کیسے ہوتا ہے. تو ہم گریجولی چلتے رہیں گے, اس لیے آپ انشاءاللہ آہستہ آہستہ ساتھ دیتے رہیں اور آپ بہت بہتر سیکھتے رہیں گے. آواز پہ مجھے ذرا کوئی فیڈ بیک دے, سمبڑی سینگ کے کٹ کے آ رہی ہے, میری طرف سے سگنلز کا ایشو ہے یا چیٹ باکس میں لکھ رہی ہے؟ نو سر, ٹھیک آ رہی ہے, بالکل ٹھیک آ رہی ہے. چیٹ باکس میں لکھا کریں, ٹھیک ٹھیک کی گردان سے وہ ذرا تھوڑا تو ٹھیک ہے. سو تو ہم بات کر رہے تھے, پھر ہم نقطۂ تعلیم آج کا. یہ جن لوگوں کو آواز اور ویڈیو کا ایشو ہوتا ہے نا, آپ برائے مہربانی کوشش کریں کہ اپنا انٹرنیٹ کنیکشن بہتر کروائیں, اور آپ قرآن سیکھ رہے ہیں اگر تھوڑے سے پیسوں سے یا تھوڑی سی ایفرٹ کر کے آپ کوئی اچھا پیکج لے لیں گے تو اللہ نے چاہا تو آپ کا یہ رقم خرچ کرنا بھی انشاءاللہ نیکی کے اس میں آئے گا. ٹھیک ہے, تو آج کا نقطۂ تعلیم, آج کا یہ جو سبق ہے, صرف آج ایک گھنٹے کے لیے میں اور آپ جب بیٹھیں گے, 11 نئے 10 اور 11 نئے الفاظ سیکھ دیں گے. قرآن میں 3298 بار آئے ہیں, یعنی ایک گھنٹے کی انویسٹمنٹ اتنا بڑا فائدہ. 3298 بار قرآن میں آنے والے الفاظ کا ترجمہ آج آپ ایک گھنٹے میں سیکھ سکتے ہیں, اس لیے پوری کوشش کیجیے توجہ سے, شوق سے, باقی سب کام روک کے, اور آپ کی بیک گراؤنڈ نوائزز جو ہیں وہ بند ہوں تاکہ آپ کی توجہ جو ہے پوری مکمل طور پر کلاس کی طرف, اور آپ ہر چیز کو اچھے سے سن سکیں, اچھا سے یاد رکھ سکیں. 3298, 3000 سے زائد بار آنے والے الفاظ کا ہم نے ترجمہ آج ایک کلاس میں سیکھنا ہے. اور اس کے بعد کیا ہوگا کہ سبق نمبر 4 جب ختم ہوگا تو ہم 44 ایسے الفاظ سیکھ چکے ہوں گے جو قرآن میں 15000 بار آئے ہیں. 15000 بار, اندازہ کریں کہ 1/5 آف قرآن آج آپ پورا کر لیں گے آلموسٹ. تو اس لیے چاہیے یہ کہ آپ اور زیادہ شوق سے بیٹھیں. ٹھیک ہے جی, تو ہم انشاءاللہ اسی شوق اور محبت سے سیکھتے رہے تو بہت تیزی سے ہمارا قرآن سے ہر گزرنے والا دن جو ہے اس میں ہمارے تعلق میں بہتری کا باعث بنے گا. اب ہم انشاءاللہ تلاوت سنیں گے, تلاوت سماعت فرمائیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم, الحمد للہ
العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين صدق الله العظيم. अल्हम्दुलिल्लाह, आपने सूरह फातिहा की तलावत जो है समाअत फरमाई। अब जब भी आप तलावत सुन रहे होंगे, कोई भी तलावत आप सुनेंगे, तो अब आप एक आम लोगों की तरह, जैसे हम पहले सुनते थे ना कि बस सुना पता नहीं क्या कहा जा रहा, नहीं, अब आप गौर किया करेंगे कि अच्छा मैंने आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़ा था, इसका तर्जुमा क्या है, लफ्ज़ ब्रेक कैसे होते हैं, इसके माना क्या है। तो जो आयात आप पढ़ चुके हों खासतौर पर वो, और ऐसे अल्फाज जो आयात के अंदर आप पहले पढ़ चुके हों, जैसे ही वो आए फौरी गौर करें कि अच्छा ये लफ्ज आया है, मुझे इसकी पहचान हो रही है, और यानी खुद को भी खुश करें, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त भी खुश होंगे कि माशाल्लाह आप सीख रहे हैं, आप आगे बढ़ रहे हैं, आप कुरान से अपने ताल्लुक को मजबूत कर रहे हैं। तो आज इंशाल्लाह इंतहाई अहम, और जाहिर है पूरी सूरह फातिहा ही इंतहाई अहम है, तो उसकी जो आयात मुबारक है वो हम जो देखेंगे इंशाल्लाह, तो उनके हवाले से हम सीखेंगे। आइए सबसे पहले इहदिनस सिरातल मुस्तकीम। अब यह आयत मुबारक नंबर 6, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, हमें हिदायत दे रास्ते की सीधे। आपने पहले भी तर्जुमा हो सकता है रटा हो, याद किया हो, लेकिन आज एक डिफरेंट तरह से आप इसको सुनेंगे गौर से। और ये सूरह फातिहा के सेंटर में ये जान है, खुलासा है सूरह फातिहा का। असल चीज जो हम मांग रहे हैं अल्लाह की तारीफ करके वो अल्लाह से, वो ये है इहदिनस सिरातल मुस्तकीम। इहदिना जो पहला लफ्ज इसके अंदर है ना, वो है इहदिना। इहदिना आपने जमायर पढ़े है ना, तो आपने क्या पढ़ा है, हु, हुम, का, यी, कुम, ना। अब ये ना आपने पिछली क्लास में पढ़ा था, यहां पे ये आ गया है। इहदी के साथ ना जुड़ा हुआ है, हमें, हमको। तो इहदिना जो पहला लफ्ज है, इहदी, हिदायत दे हमें। इंशाल्लाह एक वक्त आएगा कि आपको ये भी समझ आएगा कि अच्छा ये इहदी, ये अल्फाज कैसे बनते हैं। अभी सिर्फ याद रख लें, अभी आप किसी रेफरेंस से याद रख लेंगे, तो यहाँ पे लफ्ज इहदी में हिदायत का लफ्ज आपको आ रहा होगा जहन में, उसी से इसको जहन में रख लें। इहदी ना, हिदायत दे हमें, ना वो हमें वाला है, ठीक है, ये जमायर में से आया, हमें, हमें हिदायत दे। इहदी ना, ये देखें हिदायत का लफ्ज और हुदन, तो ये दोनों हिदायत के रास्ते, उर्दू में भी चूंकि इस्तेमाल होता है हिदायत का लफ्ज, तो इसलिए आसान भी है याद रखना, कोई मुश्किल नहीं है। तो इहदिना, हिदायत दे हमें, हमें हिदायत दे, ना इसमें हमें के लिए इस्तेमाल हुआ है। तो इहदिना, हिदायत दे हमें, इहदिना हिदायत या हुदन, उर्दू में हुदन भी कहते हैं हिदायत के लिए। तो कुरान में इसके रेफरेंसेस भी आते हैं, कुरान हिदायत है, हादी है, हुदल लिन्नास लोगों के लिए हिदायत है कुरान, कुरान हुदल लिल मुत्तकीन है। कुरान शुरू ही होता है तो सूरह फातिहा आप कवर करेंगे, सूरह बकरा में बिल्कुल शुरू में आएगा हुदल लिल मुत्तकीन, ये मुत्तकियों के लिए हिदायत है, डरने वालों के लिए हिदायत है। तो वहीं से आपने लफ्ज इहदिना का जो इहदी है, हिदायत दे हमें, हिदायत दे हमें, किस चीज की हिदायत दे, अस्सरात, अस्सरात। तो चैट बॉक्स में मुझे बताइए सरात का लफ्ज क्या है, इसम है, फेल है, हर्फ है, जो चैट बॉक्स में नहीं लिख सकते वो इतना ऊंचा बोलें कि आपके कानों में आवाज पड़े कि आपने क्या कहा है, आपने इस्म कहा, फेल कहा, हर्फ कहा। माशाल्लाह तकरीबन सभी लोग जो हैं, सिस्टर राफिया, सिस्टर अरवा, सुमेरा, ब्रदर अब्दुल्ला, मिस्बा, हसन, सिस्टर रजिया, माशाल्लाह सभी बता रहे हैं, सिस्टर खालिदा, सिस्टर अनम, सभी कह रहे हैं इसमें। तो ये देखे ना, अब ये होना चाहिए आपका कॉन्फिडेंस के साथ, पता चल गया अलिफ लाम लग गया ये इसमें, तो अब साथ ही अप्लाई होनी शुरू हो गई है चीजें, हम साथ ही देखना शुरू हो गए। तो अब कुरान का कोई सफा आप खोलें तो उससे आपका तारुफ है ना, मजे की बात, कहना चाहिए हमें अल्हम्दुलिल्लाह कि वहां अगर आपको अलिफ लाम वाला लफ्ज नजर आ गया, आपने फौरी कहना अच्छा ये तो इसमें, मुझे पता है। सो अस्सरात रास्ते को कहते हैं,
सिरात किसको कहते हैं? रास्ते को हम कहें सिरातुल जन्नत, जन्नत का रास्ता। सिरातुल मुस्तकीम, अल मुस्तकीम, अगला लफ्ज है अल मुस्तकीम, सीधा, स्ट्रेट, अल मुस्तकीम। किसी को याद है ये मुस्तकीम का लफ्ज आपने बचपन में पढ़ा हुआ है? जब हो सकता है कोई बचपन वाले बैठे हो, कह रहे हैं बचपन, कह रहे हैं जो जब आप मैट्रिक में, या आजकल जरा वो मसला ये कि इंग्लिश मीडियम में होते हैं, उर्दू मीडियम में हमें जब पढ़ाते थे उस्ताद, तो कोई बताए क्या रेफरेंस? सिस्टर आयशा कह रही है मुझे पता है, कैसे याद है हमें ये मुस्तकीम। हाँ सिस्टर रजिया माशाल्लाह फरमा रही है खते मुस्तकीम, खते मुस्तकीम हमें याद है, वो सीधा खत खींचना। तो सिरातल मुस्तकीम यहाँ पे सीधा रास्ता, खत लाइन को कहते थे ना, तो खत मुस्तकीम सीधी लाइन, तो उसी से आप ज़हन में चाहे रख लें मुस्तकीम सीधा, तो सिरातल मुस्तकीम। हमने ये ज़हन में इस तरह के मिसालों से चीजों को ज़हन में रखना है, याद रखना है, ताकि हमें वो भूले ना। सर मुस्तकीम से पहले अलिफ लाम है, जी बिल्कुल, ये भी अलिफ लाम है, तो ये इस्म है बस, आपको और कुछ फिर सोचने की जरूरत ही नहीं है, ये इस्म है, ठीक है। अलिफ लाम अस्सिरात वो भी इस्म है, और अलिफ लाम ये भी इस्म है। तो आपको पता है हमने इस्म की तारीफ अरबी में क्या की है, कि किसी शख्स जगह चीज का नाम हो सकता है, और सिफ्त भी अरबी में इस्मी कहलाती है। तो हमें हिदायत दे रास्ते की अल मुस्तकीम, सीधा रास्ता, कौन सा रास्ता? अल मुस्तकीम, ये देखिए अलिफ लाम आ गया, अल वो खास सीधा, तो यहाँ पे सराहत की जा रही है, वजाहत से बताया जा रहा है, सिरातल मुस्तकीम, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, सीधे रास्ते की हिदायत दे। तो हम अल्लाह से दुआ कर रहे हैं कि या अल्लाह जिंदगी के हर काम में हमें सीधा रास्ता दिखा और उस पर चलने की तौफीक भी दे, खाली दिखा ही नहीं चला भी दे। तो मुसलमान होना जो है ना हिदायत का पहला कदम, ये अल्लाह के फजल से था कि अल्लाह ने ये हिदायत बख्श दी कि मुसलमान घरों में पैदा हुए। अब हमें हर वक्त हर मामले में हिदायत की जरूरत रहती है, क्यों? क्योंकि शैतान भी तो हर वक्त हमारे साथ लगा हुआ है ना। तो आप चाहे नमाज पढ़ रहे हो, वो उसमें तवज्जो हटा सकता है, नमाज के बाद कोई आप काम कर रहे हो तो वसवसे डालता है, घर में वसवसे डालता है, आप ऑफिस में है, आप क्लास में बैठे हुए, आपको उठा के ले जाएगा, आपको कहेगा, किसी को कहेगा ये तो बड़ा आसान है मुझे आता है, कि आगे ना चले ये कुरान सीखने के सिलसिले में। किसी को कहेगा बड़ा मुश्किल है तुम नहीं सीख सकते, वो भी कहेगा अच्छा शायद, वक्त भी दिया नहीं, चंद क्लासें हुई होती हैं, और शैतान लोगों के जहनों में ये चीजें डाल के उन्हें कहेगा नहीं हट जो हट जो। और किसी को कहेगा कि अच्छा इंटरनेट आज काम नहीं कर रहा तो बस फिर किसी वक्त देख लूंगा, किसी को कहेगा अच्छा रिकॉर्डिंग देख लेना अभी मसरूफ, बाकी जिंदगी के काम कर लो। तो हर वक्त हिदायत की हमें जरूरत पड़ती है। आपको याद है हमने पीछे ये भी कहा था, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, अल्लाह ही की मदद दरकार होगी इबादत करने के लिए, तो अल्लाह ही हिदायत देने वाला है। सो किसी से बात करते हुए कि हम गुफ्तगू ठीक करें, बाजार में कि हमारा लहजा ठीक हो, हमारा रवैया लोगों से ठीक हो, शैतान के वसवसे आए तो अल्लाह से हिदायत की तलब, किसी को देख रहे हो तो इस चीज का ख्याल कि महरम हो ना महरम, और गोया हर वक्त हिदायत की जरूरत है। तो ये आया मुबारका सूरह फातिहा का खुलासा और उसकी जान, उसका सेंट्रल, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, अल्लाह हमें हिदायत दे सीधे रास्ते की। तो हिदायत मिलेगी कहाँ से? अच्छा, अब लोग हिदायत के लिए इधर उधर घूमते फिरते रहते हैं और अजीब अजीब रास्तों और सिलसिलों पर चल पड़ते हैं, हिदायत कहाँ से मिलती है? हिदायत मिलती है कुरान को समझ कर पढ़ने में, कुरान को समझ कर पढ़ने में। अब ये देखें ना कि कुरान आप हमने पढ़ा और उसको समझा ही नहीं, इसने हमें बताना था जिंदगी का हर मामला, कि मेरा अपने वालदैन के साथ सलूक कैसा हो, मेरा अपने घर वालों से, अपने रिश्तेदारों से, मुसलमानों से, बाकी लोगों से। तो कुरान और सुन्नत में हिदायत मौजूद है। सबसे पहले हिदायत अल्लाह रब्बुल इज्जत की ये किताब, जिसको नाजिल इसी मकसद से किया गया कि ये उम्मत हिदायत पकड़े, और फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात और उनका उस्वा। तो हमें कुरान समझना है सबसे पहले बुनियादी किताब। और प्लीज आप किसी से ये हुज्जत, ये वजाहत ये बिल्कुल नहीं जाने कि नहीं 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 किताब कुरान तो बड़ा मुश्किल है, इसे तो हम डायरेक्ट समझ नहीं सकते, इसके लिए लोगों की जरूरत है, ये होगा वो होगा फलाऊंगा, नहीं।
अल्लाह ने ये किताब जब अरबों पे उतारी तो डायरेक्ट उनके ऊपर उतारी, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर उतरी, उन्हें अरबी आती थी, वो जानते थे क्या कहा जा रहा है। आप भी इसको इतना तो सीखिए ना कि आप पढ़ रहे हो आपको पता चल रहा हो क्या कहा जा रहा है, और फिर हमारी मदद के लिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत और अहादीस मौजूद है। तो इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, और कुरान अल्लाह ने इसकी अहमियत का अंदाजा इससे लगाइए कि रोजाना आपको पढ़वाया, तो लगे इसलिए पढ़वा रहा था कि बस आप ऐसे ही बस पढ़ लिया करें, ऐसे सुन लिया करें। इस चीज के आपको समझ ही ना, मुझे बताएं अगर हमारे सामने जर्मन जुबान बोली जा रही हो मुसलसल तो आप कितनी देर सुन लेंगे उसे, आप कहेंगे यार ये क्या है, ये तो सरदर्द बन गया, मुझे समझ ही नहीं आ रही इसकी। आपके सामने फ्रेंच बोल रही आपको नहीं आती, आप कहेंगे ये तो मुझे कोई लफ्ज पल्ले ही नहीं पड़ता, तो फायदा है इसको सुनने का। तो अरे भाई नमाज, हर नमाज में कुरान पढ़ा जाता है, इसका मतलब ये था कि अल्लाह चाहता था कि आपको बार बार हदायत की तस्कीर करवाई जाए, इसलिए इसको समझना बहुत जरूरी है। आइए मैं और आप अपनी जिंदगियों में इमरजेंसी का निफास करें ताकि हम इसको बेहतर तरीके से समझ सकें और अपनी जिंदगियों में ला सकें। हिदायत की जिद क्या है, उलट क्या है, जलालत है। यानी इंसान कुरान और हदीस के बारे में शक करे, दीन के बारे में शक करे, गलत ख्वाहिशात और कामों में लग जाए, दुनिया भी बर्बाद आखिरत भी बर्बाद। हम क्या करेंगे, हम हर काम में अल्लाह से हिदायत तलब फरमाएंगे, और ये आदत नंबर 10। आपको याद है ना हम आदत भी अपनी सीख रहे हैं, तो पीछे 9 तक कर ली थी। आदत नंबर 10 हर काम में अल्लाह से हिदायत तलब करना कि अल्लाह तू मुझे बता दे इसका सीधा रास्ता क्या है। कोशिश भी करें, लोगों से भी पूछें, जानने की कोशिश करें और उस पर चलने की तौफीक। अब आपने कोशिश की, आप कुरान की क्लास में बैठे, आप इसका तर्जुमा सीख रहे हैं, जान रहे हैं चीजों को, तो इंशाल्लाह अल्लाह से दुआ करते रहिए इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, अल्लाह इसको मजीद समझ अता फरमाएगा और चलने की तौफीक भी अता फरमा देगा। तो अब इन चीजों को जहन में रखते हुए पूरे तसव्वुर एहसास और अल्लाह रब्बुल इज्जत से दुआ करते हुए कि अल्लाह मेरे दिल से ये बात निकलती है, तो अपने फजल से मुझे हिदायत अता फरमा दे। अब आप लोग इसको पढ़ लीजिए, 10 seconds for you। जब भी अल्फाज आपको पढ़ने को कहा जाए उसके टुकड़े देखें, उसका अंदाज देखें, उसमें इस्म देखें, उसकी ग्रामर देखें, तर्जमे पर नजर मारें, और ऐसे नहीं पढ़ना बस ऐसे खामोश होकर बैठ गए अच्छा जी पढ़ लिया, नहीं, इतना ऊंचा कि आपके कानों में आपकी अपनी आवाज पड़े कि अच्छा एहदिना हमें दे हिदायत सिरात रास्ते की मुस्तकीम सीधे। ठीक है, आइए सिरातल्लज़ीना अन'अमता अलैहिम, रास्ता उन लोगों का इनाम किया तूने उन पर, यानी जिन पर। ठीक है, सिरात, सिरात अभी आपने पढ़ा, रास्ता वही दोबारा आया, तो अस्सिरातल मुस्तकीम, अब बताया जा रहा है कि वो रास्ता जो सीधा रास्ता है ना, तो सिरात मुस्तकीम है वो क्या है, तो उसकी वजाहत की जा रही है कि वो कौन सा रास्ता है। तो सिरात रास्ता, अल्लज़ीना बड़ा इंपॉर्टेंट वर्ड है, अल्लज़ीना, अल्लज़ीना जमा का लफ्ज है, अल्लज़ीना उन लोगों का, वो लोग जो, उसके लिए अल्लज़ीना का लफ्ज इस्तेमाल होता है। 1000 से ज्यादा बार कुरान में अल्लज़ीना, यानी आज अगर आप ये लफ्ज सीख लें तो आप कुरान को खोलें रैंडमली कहीं भी तो आपको अल्लज़ीना जो है कुरान के मुख्तलिफ सफात के ऊपर जो है, उम्मीद है कि आपको हर सफ़े के ऊपर, और अगर अभी ये मेरे सामने देखें सूरह यूनुस चल रही है या ताज़िरून 11वां पारा है, मैंने खोला तो सामने पहली लाइन पे पहला ही लफ्ज लिखा हुआ है लिल्लज़ीना, लिल्लज़ीना, आप तो आप टुकड़े भी कर सकते हैं ली और अल्लज़ीना, और फिर अगली दूसरी लाइन के ऊपर भी फिर लिखा हुआ है वल्लज़ीना। तो मतलब ये हुआ कि अगर आज आप इसका मतलब अपने जहन में बैठा लें और रख लें, तो अब ये देखिए इसी पेज के ऊपर फिर आखिर के अंदर जाकर लिखा हुआ है अल्लज़ीना, अल्लज़ीना फिर आ रहा है अला अल्लज़ीना। तो इसका मतलब ये हुआ कि आपको जैसे इंशाल्लाह आप ये सीख लेंगे, आपको बार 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 कुरान में ये अल्फाज नजर आएंगे। और ये भी कीजिए कि आप जैसे अभी मैंने अगला पेज पे गया हूं, आगे फिर नजर आ रहा है अल्लज़ीना मिन क़ब्लिहिम, तो ये अल्फाज अल्हम्दुलिल्लाह आज आपने 1000 बार कुरान में आने वाले अल्फाज का तर्जमा ये है, ये जमा का सीगा है, वो लोग जो, या उन लोगों का।
ठीक है, वो लोग इशारे में जैसे आप हुआ हम वगैरह करें इसी तरह समझ लें, अल्लज़ीना वो सब जो, ठीक है, तो सिरात अल्लज़ीना रास्ता उन सब का जो, जी शम्स साजिद फरमा रहे सर अल्लज़ी अल्लज़ीना एक ही है, जी बिल्कुल अल्लज़ी इसका सिंगुलर है, अल्लज़ीना प्लूरल है, तो चले अब आपने पूछ लिया तो मैंने ये कह दिया, वरना मेरी कोशिश होती है कम से कम रखा जाए, अल्लज़ीना उन लोगों का जो, वो लोग जो, अनअमता, अनअमता के अंदर आसान है उर्दू का, इनाम के आपको हरूफ तजवीज में नजर आ रहे हैं, अलिफ नून आयन मीम, अनआम नेमत, अगर अलिफ को टाइम तो देखिए पूरा नेमत है, तो नेमत इनाम किया तूने, नेमत की तूने, अल्लाह की नेमत इनाम है ना अल्लाह का, तो सिरात अल्लज़ीना अनअमता अलैहिम, अनअमता अनाम किया तूने, अलैहिम अलैहिम उन पर, ये जो अलैहिम है ना दो अल्फाज के टुकड़े हैं इसके, अला और हिम, अला और हिम, और इंशाल्लाह आगे क्लासों में आप देखेंगे ये आपको वैसे भी टेबल से भी ये बनाना आ जाएगा, बड़ा मजा आएगा जब हम इसकी प्रैक्टिस करेंगे, अलैहिम सो सिरात अल्लज़ीना अनअमता अलैहिम, रास्ता उन लोगों का इनाम किया तूने जिन पर, अलैहिम उन पर जिन पर, ठीक हो गया जी, तो आइए देखते हैं सिरात अल्लज़ीना अनअमता अलैहिम, अल्लाह ने इनाम किया किन लोगों के ऊपर, तो अल्लाह ने कुरान के अंदर हमें मिलता है कि अल्लाह ने चार तरह के लोग हैं जिन पर अल्लाह का इनाम हुआ, अंबिया अल्लाह के नबी, सिद्दीकीन, शहदा, सालिहीन, ये चार लोग हैं जिन पर अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इनाम किया। अब इन्होंने क्या किया ताकि हम जब दुआ मांगे तो हमें पता हो कि हम कह रहे हैं ए अल्लाह तू हमें इन इनाम वाले लोगों के साथ कर दे, इन्होंने किया क्या, तो आइए इसके रास्ता देख रहे हैं हमने अंबिया का, तो हमारे सामने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मिसाल, आपने जो बड़े अहम काम किए उनमें से सबसे पहले दिल के अमाल को दुरुस्त करना, ईमान, इखलास, अल्लाह से मोहब्बत, अल्लाह ही का डर, अल्लाह पर तवक्कुल, तो ये सबसे पहले बुनियादी इंटरनल जिसे आप कह लें सफाई, क्लीनिनेस, तो दिल के अमाल को बेहतर करना, फिर अमाल जो जाहरी अमाल में नजर आते हैं जैसे नमाज, रोजा, जक़ात, सदकात, अल्लाह की राह में खर्च करना, लोगों से अच्छा सलूक वगैरह करना, इन अमाल पे काम करना, फिर यहाँ पे बस नहीं है, ये जो इनाम याफ्ता लोग हैं उन्होंने इससे आगे बढ़ के दावत इल्लाह भी दी, सारी जिंदगी दीन की दावत देते रहे, दावत इल्लाह अल्लाह की तरफ दावत देना, फिर तज़किया नफ्स, लोगों के अकीदे, अमाल, अखलाक और मुआशरे को गलत चीजों से पाक, अच्छी चीजों को राइज किया, तो नेकी का हुक्म दिया, अमर बिल मारूफ व नहीं अनिल मुनकर, और मुनकर से बुराई से रोका, और ये काम ये आजकल एक चल गया ना कि जी बस तुम्हारे लिए तुम्हारा, वो कहते हैं जी आप दूसरे का कीदा छेड़ो नहीं, अपना छोड़ो नहीं, या और भी अजीब अजीब से किसी को कुछ कहने की जरूरत नहीं है, नहीं, हमें हमारा जो दीन है वो कहता है नेकी का हुक्म और बुराई से रोकना हर मुसलमान की जिम्मेदारी, और इसको अपनी जात से शुरू करके अपने खानदान, सोसाइटी, मुआशरा, अपने इर्द गिर्द के सर्कल में, और फिर ओवरऑल, तो ये उम्मत की जिम्मेदारी है कि पूरी दुनिया तक ये अल्लाह के अहकाम पहुंचाए जाए, तो ये जो इनाम पाने वाले लोग थे, तो क्या जनरली क्या होगा, ईमान लाए, अमल किया, दावत दी, अच्छी आदतों को बढ़ाया, नेकी का हुक्म दिया और बुराई से रोका, तो ये है इनाम पाने के लिए कंडीशंस। तो हमें जो अच्छी आदत यहाँ से डेवलप करनी वो क्या है कि हम भी इन्हीं के तरीका पर चलें। तरीका चलने का क्या होता है कि आप उनके बारे में पढ़िए, उनके बारे में जानिए, उनके बारे में अपने बच्चों को पढ़ाइए, एक दूसरे से उनके बारे में बातें कीजिए। अब हमारे यहाँ अजीब सा सिलसिला है कि टीवी के जो अदाकार होते हैं उनका तो सबको नाम आता है, लेकिन जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ उनकी मदद करने वाले लोग थे, उनकी कुर्बानियां थी, उनका उस्वा था, उनके कारनामे थे, उससे अब हम सारे नाबलद होते जा रहे हैं, आगे भी नहीं बताते ना उनके बारे में पढ़ते हैं, तो आप उनके बारे में पढ़िए वो क्या करते थे, उनका तरीका कार क्या था, अपने अमल को देखिए कि क्या उनके अमल से मिलता जुलता है, नहीं तो मैं और आप प्लान बनाए कि इंशाल्लाह हम भी वैसा अमल करने की कोशिश करेंगे, हम भी उनकी तरह कुर्बानी देने की, उनकी तरह अखलाक अपनाने की, उनके वाला रवैया अपनाने की कोशिश करेंगे ताकि हम भी इनाम याफ्ता हो जाए। तो अच्छे लोगों को अपने मॉडल बनाइए, ना कि अजीबो गरीब किस्म के लोगों को।
तो सिरात अल्लज़ीना अनअमता अलैहिम, पढ़ लीजिए आप उसे। तो गैर المغضوبی, غیر کا مطلب ہوتا ہے نہ, نہیں کا صیغہ ہے, اور دو معنی ہے نہیں اور اس کے علاوہ, نہیں اور اس کے علاوہ, یعنی دو طرح کے اس کے معنی ہوتے ہیں. 147 ٹائمز ان قرآن غیر, تو غیر نہیں اس کے علاوہ, ٹھیک ہے جی. تو ویسے بھی آپ اردو میں کہتے ہیں نا وہ غیر ہے, یعنی آپ کے اپنوں کے علاوہ کوئی شخص ہے, تو نہیں کے معنی میں بھی آتا ہے. تو غیر المغضوبی, مغضوب کا جو لفظ ہے نا, مغضوب المغضوب, اس کو سمجھنا ہے نا تو پہلے مظلوم کو سمجھے. مظلوم کون ہوتا ہے؟ جس کے ساتھ ظلم ہوا, جس پر ظلم کیا گیا. تو مغضوب جس پر غضب کیا گیا, غضب کہتے ہیں غصے, غضب غصہ, جس پر اللہ رب العزت نے, غیر المغضوب. تو ہم نے پیچھے کہا صراط الذین انعمت علیہم, ہمیں ان کا راستہ تو دکھا جن پر تو نے انعام کیا, غیر نہ ان کا نہیں, المغضوب علیہم, جن پر تو نے تو غضب ناک ہوا, تو نے غضب کیا, اے اللہ ان کا راستہ ہمیں مت دکھانا نہ چلانا جن پر تو نے غضب کیا, تو غصہ ہوا, تو ناراض ہوا جن سے. تو ولدالین, اور دوسری کیٹیگری کون سی ہے؟ ولدالین, و اور لا کا مطلب بھی نہ, اور لا کا لفظ قرآن میں 1687 بار, 1687 ٹائمز. آج کی کلاس کے بعد کیا ہونا چاہیے؟ آپ قرآن اٹھائیں, آپ گھر کے افراد کے ساتھ بیٹھیں, آپ ڈنر ٹیبل پر بیٹھیں, آپ دوستوں کے ساتھ بیٹھے ہوں, آپ کو مسجد میں چانس ملے, وہاں قرآن اٹھا لیں اور وہاں آپ کہیں کہ آؤ ذرا اس میں قرآن کے اندر لا ڈھونڈتے ہیں, کتنا لا ہے, کہاں کہاں مجھے نظر آتا ہے. اب جو 1600 بار ہے وہ آپ کو بار بار نظر آئے گا. ابھی میں نے یہ رینڈملی کھولا ہے تو میرے سامنے یہ فلا کا لفظ لکھا ہوا ہے, فا جو پیچھے آپ نے QC1 میں پڑھا تھا نا, اور لا جڑا ہوا ہے, بس نہیں. تو لا کا لفظ بار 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 آپ کو, تو آپ جب 2-4-5 بار یہ کر لیں گے, کہیں بچوں کے ساتھ بیٹھے ہوئے دلچسپ سی آپ اس کو, ایک ایکٹیویٹی بھی ہو جائے گی, تو آپ یہ کریں تو انشاءاللہ الفاظ آپ کے ذہنوں میں پختہ ہو جائیں گے, پھر کبھی بھولیں گے نہیں. ولا وا اور, یہ بھی آپ نے پہلے پڑھا ہے, لا نا, یہ بھی نہیں کے معنی میں 1600-1700 بار تقریباً قرآن میں. آج ابھی پکا کر لیں ایک منٹ کے اندر تو قرآن کے آنے والے 1700. یہ پیچھے آپ نے ابھی کیا پڑھا جو 1000 بار, الذین اور لا 1700 بار, تو 2700 تو یہی بن جاتے ہیں دو یہ الفاظ. اگر آپ اچھے سے ذہن نشین کر لیں تو قرآن میں آنے والے 2700 الفاظ کا ترجمہ آ گیا. ابھی کچھ دن پہلے ہمیں کچھ بھی قرآن سے تعلق نہیں تھا, اب اللہ کا فضل ہے, اللہ ہر دن ہمارا تعلق بڑھاتا جا رہا ہے. ولدالین, تو پہلی کیٹیگری المغضوب کی تھی جن پر اللہ کا غضب ہوا. دوسری کیٹیگری کون سی ہے؟ دالین, دال کہتے ہیں گمراہ ہونے والا, اردو میں لفظ استعمال ہوتا ہے ضلالت, ہے نا, تو دلالت, تو وہیں سے دالین, گمراہ, گمراہی والا. دعلون بھی بن سکتا ہے, دالین بھی بن سکتا ہے, لیکن دعلن ہوتا ہے دو پیش والا تو وانون لگتا, تو دو زبر یا دو زیر ہو تو یا نون, دالین. تو یہ ہے ولد دالین. تو اب اللہ رب العزت یہاں پر ہمیں خود ہی طریقہ بتا رہے ہیں کہ ہم نے اللہ سے کیا مانگنا ہے, غیر المغضوب علیہم, اللہ ایسے لوگوں پر غصہ ہوا. اب غصہ, یہ مغضوب کون سے ہیں؟ یہ دو طرح کا لفظ ہے نا. سسٹر میرا کہتی ہے, سسٹر وہ بھی ضلالت ہوتا ہے زال سے, یہ بھی ہوتا ہے الگ سے, وہ ذرا اور کچھ اس میں آتا ہے, وہ بھی وہ ہوتا ہے پستی میں گر جانا, یہ ہے ضلالت, گمراہی میں ہونا ہے, یہ بھی پستی. تو یہ عربی کا ضلالت بھی اردو میں استعمال ہوتا ہے. تو اب بات ہم کریں غیر المغضوب علیہم رب العالمین, اللہ ایسے لوگوں پر غصہ ہوا جو جانتے تھے مگر عمل نہیں کرتے تھے. اب یہ ہم سب کے لیے نصیحت والی بات ہے, یہاں پر پتا ہے حق کیا ہے, پتا ہے جھوٹ بولنا بری بات ہے, پتا ہے چغل خوری کرنا, پتا ہے بیک بائٹنگ سے نقصان ہوتا ہے, اللہ ناراض ہوتا ہے, لیکن کرتے جا رہے ہیں. تو اللہ ہم کو صحیح عمل کرنے کی توفیق دے. اب ذرا سوچیں
आम अगर जिंदगी में हमारा बहन भाई माँ बाप कोई नाराज हो जाए, लोगों का बॉस नाराज हो जाए, बेचारे स्ट्रेस में परेशान रहते हैं, अगर अल्लाह नाराज हो जाए जो सारे हाकिमों का हाकिम है, तो फिर हालत क्या होगी हमारी? दुनिया भी गई आखिरत भी गई। तो एक तो मकदूब का माना याद रखना है, ये वो लोग हैं जिन्हें सही बात का पता होता है मगर अमल नहीं कर रहे होते। क्योंकि हमने जरा फर्क करना है ना इसको, गैर मकदूब मतलब दौलीन, दौलीन से। इसलिए तो इंसानों का आम तरीका क्या है, वो चाहते हैं कि वो ना इंस्पायर होते हैं, इंसान इंस्पायर होता है, वो किसी की तरह रहना चाहता है, किसी की तरह लगना चाहता है, उसे जो लोग अच्छे लगते हैं उनकी तरह बात करते हैं। आजकल आप बच्चे देखा होगा अजीबो गरीब हेयर कट करवा लेते हैं और फिर कपड़े भी अजीबो गरीब पहनने की कोशिश भी करते हैं। क्यों? क्योंकि वो किसी से मुतासिर हो रहे होते हैं। तो आप जब किसी से मुतासिर होने लगे, ये देखिए, चाहे वो सियासी रहनुमा हो, चाहे वो मुआशरत दान हो, चाहे वो कोई शख्स हो जिंदगी के मामलात में, वो कारोबार करने वाला हो, जितना भी कामयाब हो, देखें ये कि क्या वो कुरान और हदीस पर चल रहा है। अगर तो हलाल का कारोबार और कामयाब है तो फिर आप उससे मुतासिर हो और फिर उसकी तरह काम करें। अगर वो दीन की सियासत कर रहा है, तो दीन की सरबुलंदी की बात करता है, आप उससे मुतासिर हो, उसके पीछे चलें। अब दुनियावी लोगों के जब आप पीछे चलते हैं तो हुज्जत अपने खिलाफ ही हम कायम कर रहे होते हैं। कल को अल्लाह के यहाँ क्या जवाब देंगे कि अल्लाह एक तो ये गलत रास्ते पर चले और हम इन्हें देख के इनके पीछे चले। तो गैरुल मग़दूबी अलैहिम वलद्दालीन, ना ही ऐसों का जिन पर गजब किया गया और वलद्दालीन। अच्छा, दालीन कौन है? ये उससे बड़े, ये समझे जानवर वाला अमल है, जानते भी नहीं सच क्या है, हकीकत क्या है, हक कहाँ है, और ना ही जानना चाहते हैं, ना उसको जाने बगैर ही अमल करते रहते हैं कि आया ये काम ठीक भी है या नहीं, परवाही नहीं करते। दुनिया में क्यों आए थे, जिंदगी का मकसद क्या है, बस ठीक है रह रहे हैं। और मैंने आपसे बात की ना, जानवर वाला अंदाज है। तो अल्लाह रहम फरमाए, दौलीन गुमराह हो गए, सही इल्म हासिल करने की उन्हें कोई फिक्र ही नहीं होती। वो कह रहे छोड़ा यार, ये पढ़ना पढ़ाना मेरा काम ही नहीं है, ये दीन सीखना, बस जो मैंने सीख लिया वो सीख लिया, ना ही उसके लिए वक्त निकालते। तो वला दौलीन, अल्लाह ना करे हम मकदूब में से हो ना ही दौलीन में से हो। तो अब देखिए हमारे साथ सिलसिला क्या है, कुरान हमारे घरों में रखा हुआ है, ये हिदायत, स्नैक, अ स्मॉल स्नैक, व्हाटएवर यू लाइक। हम सब जान, प्लीज जरा माइक सिस्टर ऑफ करें जो भी बात करें। ये हिदायत की किताब है, हम इसे जानते हैं और इस पर अमल नहीं कर रहे। और ऐसा भी है कि अरबी नहीं पता, जानने की कोशिश नहीं कर रहे, जिंदगी में कभी इस तरफ तवज्जो ही नहीं दी, दूर होने की वजह क्या, अरबी नहीं आती। तो कोई बात नहीं, आपने जिंदगी में बहुत से लोग हैं, इंग्लिश सीखी ना आपने सारी जिंदगी, अच्छी उर्दू करनी सीखी ना आपने, बहुत से जिंदगी के और काम सीखे, स्किल सीखे, लोगों ने लोगों को बेवकूफ बनाना सीख लिया, तो ये तो आसान काम है कि हमारी भी जुबान सीख लें, और कितनी आसानी से हम सीखते जा रहे हैं। तो आइए अल्लाह से दुआ करते हैं कि हमें कुरान को हमारे लिए सीखना आसान कर दे। लेकिन आपको प्लान बनाना पड़ेगा, वक्त निकालना पड़ेगा, ये असबाब की दुनिया है, अल्लाह ताला ये चाहते हैं और आपकी कोशिशों का अल्लाह आपको अजर देंगे। तो यहाँ से एक आदत भी हम सीखेंगे कि अल्लाह हमें सही बात पर अमल करने की तौफीक दे। सही बात ना पता हो तो अपनी अकल के घोड़े दौड़ाने की बजाय इल्म वालों से सही बात हासिल करने की तौफीक। तो आदत नंबर 12 कि ना तो अल्लाह हमें मकदूब में से करें ना दौलीन में से करें, बुरे नमूने बुरे मॉडल उनसे दूर भागे, हम उनको देखकर मुतासिर होने की बजाय उनसे दूर ही भागे, अल्लाह उनकी पैरवी से भी हमें महफूज रखे। और ये याद रखिएगा, वो कोई शख्स हो, वो गलत उस्ताद हो, दीन से भटकाने की कोशिश कर रहा हो, वो सियासतदान हो, वो मैशतदान हो, वो कोई भी हो जो गलत बात करे, उससे दूर हट जाना ही बेहतर है, उसकी पैरवी से बचिए और ऐसों की पैरवी कीजिए जो अल्लाह के रास्ते की तरफ बुलाते हैं। वलद्दालीन, और चाहे आपको अल्लाह की तरफ बुलाने वाले अमूमन जिंदगी में लगे कि शायद वो कामयाब नहीं है और दूसरे लगे वो बहुत कामयाब है, तो याद रखें कामयाबी का मेयार ये नहीं है, ठीक है। कामयाबी का मेयार वो होगा अनअमत अलैहिम, जिन पर अल्लाह इनाम करेगा। तो एक नज़र आप इसे मार लें, इसके साथ ही हमारी क्लास आज की इख्तिताम को पहुंचती है। लेकिन
सबक को खत्म करने से पहले आपसे एक बड़ी खूबसूरत और बड़ी ही पावरफुल बात आपसे शेयर करनी है, और वो बात जो है ना इंशाल्लाह उसके बाद, ये बात जान लेने के बाद, ये हदीस मुबारक सुनने के बाद आपकी नमाजों का अंदाज बदल जाएगा। आप सूरह फातिहा इंशाल्लाह आने वाली सारी जिंदगी में मुख्तलिफ तरीके से पढ़ेंगे। क्यों? क्योंकि हदीस कुदसी है, यानी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह रब्बुल इज्जत के अल्फाज फरमा रहे हैं। अल्लाह फरमाता है मैंने अपनी नमाज अपने और अपने बंदे के दरमियान तकसीम कर ली है, आधी मेरी है आधी मेरे बंदे की, और मैं अपने बंदे को वो देता हूं जो वो मुझसे मांगे, जो वो मुझसे मांगे। आगे जरा अल्फाज सुनिए, आपके मुंह से जब निकलता है अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, जब बंदा कहता है अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, उसी लम्हे अल्लाह रब्बुल इज्जत, कोई आम शख्स नहीं, अल्लाह आपको जवाब दे रहा है। अपनी अहमियत का जरा अंदाजा कीजिए, अल्लाह के हाँ आप आम जिंदगी में आप किसी को बुलाए और वो फौरी भागा हुआ आए आपको जवाब दे तो आप कितने खुश होते हैं कि मुझे। अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाता है हामिदनी अब्दी, मेरे बंदे ने मेरी हमद की, हामिदनी अब्दी, आपके मुंह से निकला रहमान रहीम, अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाते हैं असना अलैया अब्दी, मेरे बंदे ने मेरी सना की, मेरी तारीफ की। आप कहते हैं मालिक यौमिद्दीन, अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाते हैं मज्जदनी अब्दी, मेरे बंदे ने मेरी बुजुर्गी बयान की। अब जब आप सूरह फातिहा पढ़े हो, क्या आप इस तरह पढ़ेंगे अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन रहमान रहीम मालिक यौमिद्दीन? नहीं, तसल्ली से पढ़े, इस चीज को जहन में लाए कि मैंने कहा है अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमा रहे हामिदनी अब्दी। क्या तसव्वुर और क्या आपको एक फीलिंग होगी। और फिर जब बंदा कहता है इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन, तो अल्लाह क्या फरमा रहे हैं, ये मेरे और मेरे बंदे के दरमियान ऐसी खास बात है, तो इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लजीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबी अलैहिम वलद्दालीन, ये मेरे बंदे के लिए आपने इसमें मांगी ना चीजें, तो अल्लाह कहते हैं ये मेरे बंदे के लिए, जो कुछ मांगेगा सब कुछ मेरे बंदे के लिए, जो कुछ मांगेगा सब कुछ उसे मिलेगा। तो ये सूरह फातिहा इटसेल्फ अल्लाह रब्बुल इज्जत का बहुत बड़ा इनाम है। इसकी अहमियत को समझते हुए नमाजों में आराम से तवज्जो से खूबसूरती से इसको अदा कीजिए, ताकि आपको आप इसके सही समरात का फायदा उठा सकें। और याद रखिए कि अल्लाह रब्बुल इज्जत अगर आपको इस तरफ लेकर आया है कुरान सीखने और समझने के लिए, तो ये अल्लाह ने आपको मुंतखब किया है, अल्लाह के इंतखाब की वजह से आप यहाँ पर आए। बिकॉज सैकड़ों लोगों ने, 800 लोगों ने रजिस्टर्ड करवाया, 365 पहली क्लास में थे, आज 227 बैठे हुए हैं, कुछ यूट्यूब पर होंगे, सिर्फ वही चलेंगे जिन्हें अल्लाह चाहेगा। तो बस अपने आप को ये याद दिलवाते रहिए कि अल्लाह इतना बड़ा इंतखाब तूने मुझे चुना हुआ है। आपको बादशाह वक्त बुला लेना चुन के, आप भागे हो जाएंगे, अगर वो रोज बुलाए रोज जाएंगे। तो बादशाहों के बादशाह ने हमें चुन लिया है, उसका फजल था, तो इस इंतखाब को नजरअंदाज मत कीजिए, उससे दूरी इख्तियार मत कीजिए, कुरान को सीखते रहिए, उसका शुक्र अदा कीजिए, उसको मत भूलिए। और ये दुआ पढ़ते हुए हम आगे बढ़ते रहेंगे इंशाल्लाह, रब्बी जिदनी इल्मा, रब्बी जिदनी इल्मा। जज़ाकल्लाह। इसके साथ ही हम ब्रेक लेंगे। अच्छा, मैं आज ब्रेक में सवाल नहीं लूंगा क्योंकि वक्त कुछ ज्यादा हो गया। एक सवाल पूछा गया है, सिस्टर आयशा ने पूछा है हम्द और सना में क्या फर्क है। तो सिस्टर इंशाल्लाह आने वाली क्लासों में इसका फर्क जो है ना, आप इस पर बात होगी, हम्द पर, तस्बीह पर, और अमूमी तौर पर तारीफ के लिए ये अल्फाज इस्तेमाल होते हैं। ठीक है, तो चैलेंज, कोई एक क्विक क्वेश्चन है तो आप पूछ सकते हैं रेलेवेंट सबक से, उतनी देर में मैं ग्रामर की क्लास शुरू करते हैं। आपको पता है दरमियान में सवाल पूछना हो तो आपको रेज हैंड करके आप पूछ सकते हैं। सिस्टर सीमा कह रही है कि सर इस कोर्स में ज्यादा
सुनने और पढ़ने पर जोर क्यों है? इसलिए कि आसानी हो आपके लिए। अगर हम आपको शुरू में कहते कि अच्छा आप बोलना शुरू करें जरा अरबी और लिखना शुरू करें तो आप ऐसे ही भाग जाते। तो आसानी से इंशाल्लाह चलेंगे, लिखेंगे भी आप वर्कबुक में, आप लिख रहे होंगे और इंशाल्लाह बोल भी रहे हैं जब आप बोलचाल का करते हैं और अभी ग्रामर के पोर्शन में प्रैक्टिस भी करेंगे, तो आसान काम ज्यादा करवाया जा रहा है। ठीक है जी, आइए ग्रामर की तरफ पढ़ते हैं। आज ग्रामर भी बहुत मजे की है, हमने मुअन्नस के सीगे शुरू करने हैं। तो आउज़ बिल्लाहि मिनश शैतान रजीम, आज मुज़क्कर से मुअन्नस बनाना और उसकी जमा बनाना और टीपीआई को इस्तेमाल करना। तो आए जरा मेरे साथ टीपीआई करें, एक दफा एक्टिव हो, जरा हाथ पांव लाएं, हिले जुले, है ना? तो ऐसा तो नहीं है कोई शोर है सर्दी में यूं, नहीं, जरा एक्टिव हो। सुनिए, देखिए, सोचिए, बोलिए, बताइए, दिखाइए, दिल से कीजिए, सब मिलकर कीजिए। ठीक है जी, तो सुनिए, देखिए, सोचिए, बोलिए, बताइए, दिखाइए, दिल से कीजिए, मिलकर कीजिए। सिस्टर यूसरा कह रहे हैं सर अरबिक में सवाल जवाब टफ लग रहा है, प्लीज टीच दैट टॉपिक अगेन। इंशाल्लाह सिस्टर उस पर आएंगे हम, बहुत प्रैक्टिस करेंगे, करते करते बेहतर हो जाएगा। ठीक है जी, अनअमता में अन का मतलब, अनअमता में अन इस वक्त इकट्ठा लफ्ज है, अनअमता इनाम किया तूने, बाकी तफसील इंशाल्लाह फ्यूचर में। सिस्टर सुमैया कह रही हैं, और ये कह रहे हैं सर अगर हम आम लाइफ में भी सूरह फातिहा पढ़ेंगे तो अल्लाह क्या हमें इसी तरह जवाब देंगे, तो आपका क्या ख्याल है? तो इसमें इंशाल्लाह जब आप पढ़ेंगे मोहब्बत और शौक से तो आप तो अल्लाह भी मुंह से निकालते हैं, तो अल्लाह रब्बुल इज्जत आपकी तरफ तवज्जो फरमाते हैं, सूरह फातिहा पढ़ेंगे तो यकीनन अल्लाह ताला। अच्छा जी, आइए ग्रामर में आपको बताया था हम बार बार इसको दोहराएंगे ताकि आपका पक्का हो जाए। अल्फाज या कलमे की तीन किस्में क्या है? इस्म है, फेल है और हर्फ है। ठीक है, इस्म आज भी हमने बात की पहले भी, किसी शय का नाम या कोई चीज, और सिफ्त भी अरबी में इस्म। फेल जिससे किसी काम के करने होने का पता चले, और उर्दू में भी आपको पता है ना, इंग्लिश में भी क्या कहते हैं, वर्ब, वर्ब ऐसे ही होता है। हर्फ प्रेपोजिशन जिसे आप कहते हैं, या ये जो इस्म और फेलों को मिलाए। तो इस्म जो है उसकी निशानियां आपने पढ़ी हुई हैं माशाल्लाह, आप बता भी रहे थे आज बहुत अच्छा सा। तो अलिफ लाम, दो पेश, दो जबर, दो जेर, उसकी जमा जो बनाई है हमने पीछे क्लास में, मुस्लिम से मुस्लिमून, मुस्लिमीन, वानून, यानून। ये जो अलिफ ता वाली है ना, आज बनाएंगे हम जमा। ठीक है, और हम सीखेंगे कि ये भी एक जमा होती है इस्म की। पिछली क्लास में आपने जमायर के टुकड़े किए थे, और वो ये सारे इस्म हैं, याद रखने आपने, हुआ हम वाले भी, ये भी। फर्क ये है ये प्रोनाउंस हैं, ठीक है, और ये हु हम का यी कुम ना, ये ना आ गया ना आज, कहाँ पढ़ा था जरा चैट बॉक्स में बताएं, याद है ये भूल गया, कहाँ पढ़ा हमने कहा ना जी, फौरी तौर पे इसको हमने कहा एहदिना, हिदायत दे हमें, तो ये वाला ना था वो। ठीक है जी, हमको, हमारे, हमारे लिए, सेंस में। तो यूं हमने इंशाल्लाह याद रखना, ठीक हो गया। चलिए, फिर आपने इनको जोड़कर पढ़ा था, रब्बुहु, रब्बुहुम, रब्बुका, रब्बी, रब्बुकुम, रब्बुना। ये सारा आपने आज प्रैक्टिस सेशन में, सिस्टर बड़ी अच्छी प्रैक्टिस भी करवा रही थी माशाल्लाह। कोशिश किया करें जिनके लिए आसानी हो और मुमकिन हो तो ग्रामर का, जैसे अभी हमारी बहन कह रही थी, ग्रामर की जो रिवीजन का सेशन होता है ना क्लास से पहले, उस पर ग्रामर पे फोकस होता है, तो उस वक्त जरूर शामिल हो जाए करें, तो फिर इंशाल्लाह आपकी अच्छी प्रैक्टिस हो जाएगी। आज का सबक, आज हम मुज़क्कर से मुअन्नस और उसकी जमा बनाएंगे,
और जमा के भी प्रोनाउंस भी सीखेंगे। ठीक है, तो सबसे पहले मुजक्कर में हमने किया था हुआ, किया था आपने हुआ। हुआ का क्या मतलब था? हुआ वो, और वो कौन है? वो एक है, वो मर्द है और वो गायब है, हुआ वो। अब ये मैं उल्टा, हमने कहा था ये दायां हाथ उसके लिए, बायां हाथ हमने किस के लिए आपको शुरू में याद है बताया गया था, बताएं किस जेंडर के लिए हम इस्तेमाल करेंगे? मुअन्नस के लिए, बिल्कुल ठीक है। और मुअन्नस के लिए इस्तेमाल किया और एक उंगली है, तो मैं अब लफ्ज अरबी का बोल रहा हूं हिया, हिया। तो हिया को कैसे हम कहते हैं उर्दू में? तो हम वो ही कहते हैं, तो वो औरत लगाना पड़ेगा ताकि फर्क हो जाए, वो मर्द वो औरत का। इंग्लिश में क्या कहते हैं हम? इंग्लिश में बड़ा आसानी से फर्क हो जाता है, हुआ क्या होगा? ही, और हिया होगा शी। तो एक शी से हमें पता चल गया एक औरत वो दूर। तो यहां जैसे ही, तो पहले एक मर्द था हुआ वो, हिया वो औरत, हिया हुआ हिया। अब देख रहे हैं इशारा ये मुअन्नस का यहां से हो रहा है, तो हमें ये इशारा ही याद करवा देगा हिया। चलें, कौन करेगा इशारे? आप लोगों की बारी है, पहले आपसे करवाते हैं प्रैक्टिस। रेज हैंड करना होता है आपने, तो मुझे बाय नेम आपका पता चलेगा, फिर आप अनम्यूट करके। सिस्टर मरियम रफीक, हुआ वो मर्द, हिया वो औरत। सिस्टर हाफिजा सिमल, हुआ वो मर्द, हिया वो औरत। सिस्टर उमैमा, हुआ वो मर्द, हिया वो औरत। सिस्टर मिसबा, हुआ वो मर्द, हिया वो औरत। एक्सीलेंट। सिस्टर जवेरिया, हुआ वो मर्द, हिया वो औरत। एक्सीलेंट। सिस्टर आयजा, हुआ वो मर्द, हिया वो औरत। एंड ब्रदर दाऊद, हुआ वो मर्द, हिया वो औरत। ठीक हो गया जी, हुआ और हिया की हमारी प्रैक्टिस हो गई, और आइए आगे बढ़ते हैं। अब हमने पहले ही पढ़ा हुआ है मुस्लिम, मुजक्कर का हमने पढ़े थे ना, ये सारे आपको आते हैं, मुस्लिम मोमिन सौले काफिर। तो मुजक्कर से मुअन्नस बड़ी आसानी से गोलता, ये जो गोलता होती है इसको लगाने से बन गया मुस्लिम से मुस्लिमा, मुस्लिम से मुस्लिमा। तो मुस्लिमा ये असल में तो मुस्लिमतुन है, कुलिया ये है कि हम जब आखिरी हर्फ की हरकत में पढ़ते हैं तो बोलता जो है ये हा में बदल जाती है मुस्लिमा। तो वैसे आप मुस्लिमतुन भी पढ़ सकते हैं, मोमिन मोमिना, सालेह सालेहा, काफिर काफिरा, मुशरिका। ठीक है, कितनी आसानी से मुजक्कर से मुअन्नस बनी। चलें, उम्मे हानी अयूब जी, सिस्टर करें प्रैक्टिस। मुस्लिमू मुस्लिमा, मोमिनू मोमिना, सालिहू सालिहा, काफिरू काफिरा, मुशरिकू मुशरिका। जी ठीक है, आप ये मुजक्कर को भी आसानी के लिए इस तरह पढ़ सकते हैं। सिस्टर आमना, अब आप प्रैक्टिस करवाइए। मुस्लिम मुस्लिमा, मोमिन मोमिना, सौले सौलेहा, काफिर काफिरा, मुशरिक मुशरिका। जी सिस्टर आमना जहीर, खुद को अनम्यूट कीजिए और प्रैक्टिस करवाइए। मुस्लिमुन मुस्लिम मुस्लिमा, मोमिन मोमिना, सौले सालेहा, काफिर काफिरा, मुशरिक मुशरिका। माशाल्लाह। सिस्टर मरियम अब्दुल्ला, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। मुस्लिम मुस्लिमा, मोमिन मोमिना, सालिहु सालिहुन सालिहा, काफिर काफिरा, मुशरिक मुशरिका। वेरी इजी। सो आप कोई भी यहाँ पर आराम से, अब जो है अल्हम्दुलिल्लाह आप इसको बना सकते हैं। ठीक हो गया जी, तो
आप चाहे तो ताहिर तौहरा बना लें। तो आइए अरबी बोलचाल में इस्तेमाल करते हैं। इसका मतलब ये हुआ मुस्लिम चूंकि मुज़क्कर है तो हम हुआ मुस्लिम, हिया मुस्लिमा, हुआ मोमिन हिया मोमिना, हुआ सालेह हिया सालेहा, हुआ साबिर हिया साबिरा, हुआ शाकिर हिया शाकिरा। तो आप कुछ बना सकते हैं, ठीक है जी। हुआ काफिर हिया काफिरा, तो आसानी से आप उसको बना सकते हैं, ठीक हो गया जी। जी सिस्टर सीमा यूसुफ। हुआ मुस्लिम या मुस्लिमा, हुआ मोमिन या मोमिना, हुआ साली या सालिहा, हुआ साबिर या साबिरा, हुआ शाकिर या शाकिरा। माशाल्लाह एक्सीलेंट वेरी गुड। तो अच्छा अब चैट बॉक्स में जो है ना ज्यादा लिखना शुरू हो जाते हैं और मैं इसको चैट बॉक्स को कर रहा हूँ सिर्फ फॉर दी होस्ट इनको होस्ट ताकि आप सबक पर भी तवज्जो दें, ठीक है। अच्छा सिस्टर सैरिश करवाइए। हुआ मुस्लिम हिया मुस्लिमा, हुआ मोमिन हिया मोमिना, हुआ सालिहुन हिया सालिहा, हुआ साबिर हिया साबिरा, हुआ शाकिर हिया शाकिरा। माशाल्लाह सिस्टर हिबा तौफीक करवाइए। हुआ मुस्लिम हुआ मुस्लिमा, हुआ मोमिन हुआ मोमिना, हुआ सॉरी अब बढ़िए। हुआ मुस्लिम हिया मुस्लिमा, हुआ मोमिन हिया मोमिना, हुआ सॉले हिया सॉलिहा, हुआ साबिर हिया साबिरा, हुआ शाकिर हिया शाकिरा। आप लोग हाथ साथ इशारे कर रहे हैं ना, इशारे जरूर करने हैं हमने ये, ठीक है। तो ये अच्छे वाले इशारे हैं, वो इशारे नहीं है जो हमने बचपन या जवानी में किए वो अच्छे नहीं थे। तो अच्छे अच्छे इशारे करने चाहिए इंसान को, ठीक है। तो हाँ जी अब करवाते हैं सिस्टर मरियम कामरान। हुआ मुस्लिम या मुस्लिमा, हुआ मोमिन या मोमिना, हुआ सालेह या सालेहा, हुआ साबिर हुआ साबिरा या साबिरा, हुआ शाकिर या शाकिरा। जी ब्रदर मोहम्मद लुकमान, मैं वेट ही कर रहा था कोई भाई आए तो फिर हम आगे चले। हुआ मुस्लिम हिया मुस्लिमा, हुआ मुमिन हिया मुमिना, हुआ सालेह हिया सालेहा, हुआ साबिर हिया साबिरा, हुआ शाकिर हिया शाकिरा। माशाल्लाह एक्सीलेंट हो गया जी। इसका मतलब है हुआ हिया का तो आपको पता चल गया, उसका इस्तेमाल भी पता चल गया। अब आप इससे पहले कि मैं ये इस मिसाल पर आऊं, आपने जब जमायर पढ़े थे तो हुआ के साथ पहले तो ये वाले पढ़े थे ना, फिर वो जो जुड़कर आने वाले थे वो क्या पढ़ा था? ये सिस्टर हुराब हुराब शब्बीर बताएं। हमने कहा था ना हुआ हम, तो फिर जो जो अलग से पढ़े हैं जो जुड़कर आते हैं वो कौन से हैं? हु, हाँ सिस्टर साइमा बता रही हैं वो है हम, ये वाले जमायर हमने पढ़े थे, बिल्कुल ठीक है। तो इसी तरह जो हु था यानी मर्द के लिए हुआ से हु बना था ना, तो हिया से हा बनता है, हिया से हा बनता है। और उसकी मिसाल को हमेशा के लिए अपने जहन में पक्का रखने के लिए यहां आपके सामने बड़ी मजे की मिसाल दी जा रही है। अक्सर लोगों को ना वो बेचारे कंफ्यूज ही रहते हैं, पूछते हैं जी मैं अक्सर भूल जाता हूँ या भूल जाती हूँ कि जब किसी सहाबी का नाम लेना है तो क्या कहना होता है और सहाबिया का नाम। तो बेचारे अच्छे खासे पढ़े लिखे लोग भी कह रहे होते हैं हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हा, या उन्हें समझ नहीं अच्छा क्या कहना था। आज के बाद इंशाल्लाह ये कॉन्सेप्ट आपका पक्का हो जाएगा। तो देखें आपने जमायर में मुजक्कर के लिए क्या पढ़ा है, हुआ से हु, तो अबू बकर रजी अल्लाह ताला रजी अल्लाह अन्हु, क्योंकि वो मर्द है ना तो उनके साथ अन्हु, अल्लाह उनसे राजी हो उससे, उस किससे, उस मर्द से। तो हजरत अबू बकर रजी अल्लाह अन्हु होगा हमेशा, हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु होगा हमेशा, हजरत उस्मान रजी अल्लाह अन्हु होगा हमेशा, हजरत साद रजी अल्लाह अन्हु होगा हमेशा, उस मर्द से राजी हो। और जब आप औरत का जिक्र होगा हजरत खदीजा रजी अल्लाह अन्हा, हा ये हिया से बने हा, आयशा रजी अल्लाह अन्हा, फातिमा रजी अल्लाह अन्हा, कि अल्लाह उन उस औरत से उससे राजी हुआ। तो हा का लगेगा औरत के लिए, हु लगेगा मर्द के लिए, ठीक है ना, खुशी की बात। तो अब इसकी जरा प्रैक्टिस हमने करनी है अच्छी सी ताकि हमें
हू और हा का फर्क पता चल जाए। तो औरत के लिए हमने क्या कहा है, रब, पहले आपने पढ़ लिया हुआ ना, आपने कहा था रब्बुहू, दीनुहू, किताबुहू, कलमुहू, जवालुहू, कुछ भी कह लेना आप। तो अब औरत के लिए हम क्या कहेंगे, रब्बुहा, उस औरत का रब, दीनुहा, उस औरत का दीन, किताबुहा, उस औरत की किताब, जवालुहा, उस औरत का मोबाइल, कलमुहा, उस औरत का कलम। तो ये हा का जो लफ्ज है, हा, ये मोनस के लिए लग रहा है, उसका, तो ये मोनस के लिए उसका, ये हु जो था उसका, मर्द के लिए, मुजक्कर के लिए उसका। जी अब इस हा की प्रैक्टिस के लिए सिस्टर हुरैब शबीर कीजिए। सिस्टर रब्बुहा, उसका, उस औरत का रब, दीनुहा, उस औरत का दीन, किताबुहा, उस औरत की किताब। एक्सीलेंट। मलिक मोहम्मद शफीक जी ब्रदर कीजिए। रब्बुहा, उस औरत का रब, दीनुहा, इस औरत का दीन, किताबुहा, इस औरत की किताब। अच्छा, उस कहना है हमने, इससे करीब का वो अंडरस्टैंडिंग होती है, उससे उर्दू में दूर का, ठीक है। तो चूंकि अरबी में ये गायब का है सर, ये कहना था कि तो, हा इसमें इस्तेमाल करें वैसे बाकी भी, तो ये हा तो नहीं होगा, ये हा होगा, ये हलक से आएगी, ये उसमें आवाज जो है, तो इसका हा और हा में वो फर्क, रब्बू हा कुछ पढ़ रहे हैं जैसे, ठीक है। असल में तजवीद पर अभी हम जोर नहीं दे रहे, एक ही चीज सिखा लें तो ठीक है। जो तजवीद के लिए हम अलग से क्लास शुरू हो रही है वेंसडे को, उस वक्त हा और हा का फर्क बताया जाएगा। चले सिस्टर फौजिया। रब्बुहा, उस औरत का रब, दीनुहा, उस औरत का दीन, किताबुहा, उस औरत की किताब। बिल्कुल ठीक है। सिस्टर तालिया फरमाइए। उस औरत का रब, दीनुहा, उस औरत का दीन, किताबुहा, उस औरत की किताब। माशाल्लाह, बिल्कुल ठीक है। तो अब हमने ये वाले सीखे पढ़ लिए, अब आप इसको रब्बुहु और रब्बुहा का फर्क जो है वो कर सकते हैं, दीनुहु दीनुहा का, किताबुहु किताबुहा, रसूलुहु रसूलुहा, इस्महु इस्महा। तो ये तो आप खुद से कर सकते हैं। अरबी बोलचाल में भी इसी तरह आप मन रब्बुहा, पहले हमने कहा था ना मन रब्बुहु, तो अब आप जवाबन क्या कहेंगे बताइए, सबके सब बताइए, इतना ऊंची बोली आपके कानों में आवाज पड़ी। हाँ, तो मैं दीनुहा क्या हो जाएगा, दीनुहल इस्लाम, ठीक है। किताबुहा, किताबुहल कुरान। और मन रसूलुहा, जब आपसे पूछा गया था, माशाल्लाह वेरी गुड। तो अगर रसूल हु होता तो फिर आप क्या कहते, रसूल हु मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। वेरी गुड, एक्सीलेंट हो गया। तो मैं इस्मुहा, तो इस्मुहा कोई नाम रख दे, ज़ैनब, खदीजा, फातिमा, इस्मुहा फातिमा। अच्छा, अगर मैं आप सबसे कहूँ मा इस्मुका, तो फिर क्या जवाब देंगे वैसे आप लोग, इस्मी मरियम। ठीक है ठीक है, माशाल्लाह गुड है। तो आप अरबी बोलचाल भी सीख रहे हैं। आइए, जमा मोनस कैसे बनती है, जमा मोनस और भी आसान है। गोलता हटाई, जो हमने मोनस की गोलता होती है उसको अगर आप हटाएंगे और उसकी जगह अलिफ ता लगा दें तो वो बन जाती है मोनस की जमा, ठीक है। अच्छा, एक बात यहां याद रख लें, वो ये है कि गोलता जो आ रही है ना हर्फ के आखिर में, हमेशा ये मोनस नहीं होगी, ज्यादातर ये होगी और उसकी जमा अलिफ्ता से बनेगी, हमेशा नहीं। प्लीज, ये हमने कहा हुआ है कि एक जहन की खिड़की हमने खुली रखनी करनी है कि एक्सेप्शंस होती हैं, सब जबानों में होती है, उर्दू में भी वाहिद जमा खास पैटर्न पे बनते बनते दूसरे तरीके से भी बनती है, इंग्लिश में भी होती है मुख्तलिफ जुबानों में। तो मुस्लिमा एक थी, फिर मुस्लिमात, मोमिना मोमिनात, सालेहा सालेहात, काफिरा काफिरात, मुशरिका मुशरिकात, अलिफ्ता लगाने से आसानी से आपकी जमा बन गई।
जी सिस्टर नादिया रिजवान करवाइए। जी मुस्लिमतुन मुस्लिमातुन, इसको मुस्लिमत मुस्लिमा भी पढ़ सकते हैं, दोनों तरह ठीक है, ऐसे भी पढ़ने सही है, बिल्कुल ठीक है। मुस्लिमा मुस्लिमातुन, मोमिना मोमिनातुन, सालिहा सालिहातुन, काफिरा काफिरातुन, मुश्रिका मुश्रिकातुन। बिल्कुल ठीक है, आप मुश्रिका मुश्रिकात इस तरह भी पढ़ सकते हैं, और अगर मुश्रिकातुन मुश्रिकातुन ये भी ठीक है। सिस्टर सुमेरा आलम पढ़िए। मुस्लिमा मुस्लिमात, मोमिना मोमिनात, सालिहा सालिहात, काफिरा काफिरात, मुश्रिका मुश्रिकात। एक्सलेंट। ब्रदर हसन, हसन अलबना। मुस्लिमा मुस्लिमात, मुमिना मुमिनात, सालिहा सालिहात, काफिरा काफिरात, मुश्रिका मुश्रिकात। माशाल्लाह गुड हो गया जी। तो ये है जी जमा बनाने का कुलिया, और उसमें उसी तरह जैसे पहले भी डबल पेश जो था दो पेश वाला, वो तो मुस्लिमतुन से मुस्लिमातुन बन गया। अगर दो जबर या दो जेर हो तो मुजक्कर की जमा में आपको याद है ना या नून लगाते थे हम, कि मुस्लिमुन हो मुस्लिमन हो या मुस्लिमिन हो तो मुस्लिमीन बनता था, मुस्लिमतन हो या मुस्लिमतिन हो तो मुस्लिमात बनेगा, मुस्लिमातिन। ठीक है, यही फॉर्मूला मोनस में हमेशा दोहराया जाएगा। अब आपसे एक छोटा सा चैलेंज, और चूंकि वक्त तो ऊपर हो चुका है तो फिर हम लर्निंग पॉइंट की तरफ बढ़ेंगे। आपने सोच समझ कर जवाब देना है और अपना हाथ अकॉर्डिंगली जो है वो शो करना है। सबसे पहले इसको देखिए, रब्बू हम, रब्बू हम, तो आप कैसे इशारा करेंगे, किस तरफ करेंगे? रब्बू हम का इशारा आपको पता है, रब्बू हम, ठीक है, गुड। अच्छा बताएं इसका इशारा किधर करेंगे? दीन हुकुम, कितनी उंगलियों से, किस तरफ? वेरी गुड, तो आप करेंगे दीन हुकुम, आप सबका दीन, ठीक है। अच्छा अगर मैं आप सबसे ये कहूं, इससे पहले कि अगला दिखाऊं, अगर मैं कहूं दीन हा, फिर किस तरफ इशारा करेंगे? लेफ्ट साइड पर सिंगल उंगली से आप करेंगे, ठीक है। आप इशारा कर दिया करें, फिर जब मेरा इशारा देखें मैच कर लें कि ठीक किया था कि नहीं। हमारी किताब, आपने अरबिक में इसको कहना है इशारे के साथ, हमारी किताब, हमारी किताब, ठीक है। और इशारा भी करना है, किताबू ना, वेरी गुड, ठीक है जी। तो उन सब का दीन, उन सब का बोल दीनुहुम, हाँ वेरी गुड, दीनुहुम उन सब का दीन। देखें इशारे से भी हमें ज़हन में आ जाएगा, दीनुहुम, वेरी गुड। आज के नुक्ते तालीम देख लेते हैं, दिमाग कैसे काम करता है। पिछले सबक में आपको याद है ना, जब हमने फील हाथी वाला सबक किया था तो उसमें आपको बताया गया था कि आवाज, नजर, कहानी, तस्वीर, वीडियो, कोई ऐसा रेफरेंस, कोई ऐसी चीज जो आपको लफ्ज का माना सीखने में मदद करे, वो दिमाग के लिए आसानी पैदा करती है, ठीक है। लिहाजा आपने कोशिश ये करना है कि ज्यादा से ज्यादा अपने दिमाग में बिजलियां चमकाएं, यानी मुख्तलिफ रेफरेंसेस उसको जहन में लाएं। तो आपको कोई ऐसी चीज जो मिलती जुलती हो उससे उसका ताल्लुक निकला, जैसे मैंने कहा इहदी में हिदाया का लफ्ज है, हिदायत का, उसे जहन में रख लें, ठीक है। आज हमने मिसाल दी हजरत अबू बकर रदी अल्लाह अन्हु, आयशा रदी अल्लाह अन्हा, तो इन नामों के जरिए से हमने हु और हा का फर्क ज़हन में रखने की कोशिश की। तो इसलिए आपने जब इस तरह की मिसालें लेंगे तो माना जल्दी याद हो जाएगा, इंशाल्लाह देर तक याद रहेगा, जब रिकॉल करना होगा जल्दी याद आ जाएगा, तो टीपीआई के जरिए से आपको ये फायदा हुआ करेगा और माने मिक्सअप भी नहीं होंगे। तो इंशाल्लाह टीपीआई को इस्तेमाल करते हुए कुरान के अल्फाज को सुनिए, देखिए, सोचिए, बोलिए, तसव्वुर कीजिए, एहसास के साथ कीजिए, मजमून जहन में रखिए, एक दूसरे से डिस्कस कीजिए घर में बाहर, तो इंशाल्लाह आप अच्छा सीख पाएंगे। अल्लाह से दुआ करते हैं कि अल्लाह तो हमें कुरान को पढ़ने, समझने, गौर करने, याद करने, अमल करने और फैलाने की तौफीक दे।
سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك.